नमस्कार दोस्तों, फार्मिंग गुरुजी यूट्यूब चैनल में आइए आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, कोई गाय भैंस फूल पाछा दिखाती है, गर्भ से बाहर निकल आता है, उसके लिए पेटी कैंची कैसे लगाएं, इसके लिए एक वीडियो हम पहले बना चुके हैं और आज वो वीडियो पशु के ब्याने के बाद लगाई जा सकती है एहतियातन। ये जो वीडियो है पशु के ब्याने से पहले आप इसको लगाकर छोड़ भी सकते हैं, 2-3 दिन में आप इसको संभालते रहें तो भी कोई दिक्कत नहीं। तो यह है पेटी कैंची लगाने का बड़ा ही आसान तरीका, इसमें कोई भी गांठ नहीं लगती। कोई भी व्यक्ति इस वीडियो को यदि पूरा देख लेगा तो बड़ा आसानी से इस पेटी कैंची को लगा पाएगा। तो अपनी बात शुरू करते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। लाइव आप देखेंगे हमारी उसी भैंस के ऊपर इसका डेमो मैं आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अपनी वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद जो इतना अच्छा रिस्पॉन्स आपने इस चैनल को दिया है। और यदि आप पहली बार आए हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि साइड में जो सब्सक्राइब लिखा हुआ लाल बटन उसको प्रेस कर लें और साथ में बेल के बटन को अवश्य दबा लें। या फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई पैसा नहीं लगता। इसका सिर्फ इतना मतलब है कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप सबसे पहले वीडियो देख पाएं। तो आइए ये पेटी कैंची लगाना सीखते हैं, बड़ा ही आसान तरीका है। और यह पेटी कैंची लगाना आपको सोनू यादव सिखाएंगे। तो चलिए ये वीडियो देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये एक रस्सी, ये इतना साइज सोनू ने इसका नाप लिया और बाद में ये मेरे को लगता है बड़ी बचेगी, लेकिन कोई बात नहीं। उसके बाद दूसरी रस्सी देखते हैं। एक साइज ये काट के रख लिया और उसके बाद ये 2 टुकड़े, जिसको देसी भाषा में कहें तो लगभग 1 हाथ की इनकी लंबाई है, ये टुकड़े भी काट कर रखे। इनका भी अपना एक प्रयोजन होगा, ये भी कहीं ना कहीं काम आएंगे। इनको भी एक बार साइड में रख देते हैं। उसके बाद एक लंबी रस्सी, इसका साइज भी एक बार नाप लेते हैं किस साइज की होगी। ये निवार जिसको बोलते हैं, ये एक आप देख रहे हैं, दोनों हाथ लंबे करके नाप लिया है एक। उसके बाद देखते हैं कितने लंबाई का ये है। 2, 3, 4 और ये लगभग 4.5। तो इतना लंबा निवार ये ले लिया, लेकिन मेरे को लगता नहीं कि ये कम पड़ेगा, ये कुछ न कुछ ज़्यादा ही होगा। तो चलिए देखते हैं। लंबाई तो हम इसकी कम कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। उसके बाद इसके दोनों सिरों को हम बराबर पकड़ते हैं इस प्रकार, और उसके बाद इसके आखिरी सिरे मिला लेते हैं। बड़ा ही आसान तरीका है। देखिए, ये वही भैंस है जिसके ऊपर पहले ये प्रयोग किया था। उसके बाद इन दोनों सिरों को बराबर बराबर भैंस की कमर के ऊपर से फेंक देते हैं। ऐसे एक सिरा इधर रह गया और एक सिरा इधर। इस हड्डी के आगे से इसको ले लेते हैं और उसके बाद बिल्कुल साधारण तरीका, जो ये इधर का सिरा था इसको इस पैर के नीचे से निकाल लेते हैं और जो इधर सिरा था उसको इस पैर के नीचे से ऐसे निकाल लेते हैं इस प्रकार है। उसके बाद जो बात है, ये देखिए ऐसे सिरे आ गए दोनों। सिर्फ एक चीज़ है जो यहाँ देखने वाली करने वाली है। और दोस्तों, इसके लिए नायलॉन की रस्सी कभी नहीं लेनी चाहिए। ये दोनों सिरे बराबर होने के बाद इनको एक दूसरे के ऊपर से सिर्फ हमें घुमाना है, यही एक कलाकारी इसमें है। ऐसे इनको घुमा देना है और घुमाने के बाद ये कुछ इस प्रकार यहाँ हो जाएंगे। जो इधर वाला सिरा था परली तरफ चला जाएगा और परला सिरा था वो इधर आ जाएगा। कुछ इस तरह ये यहाँ सीन हो जाएगा। अब उस सिरे को ये जो था इसके अंदर से निकाल लेंगे एक बार सीधे, और उसके बाद इसका एक राउंड और लगा लेते हैं और फिर इसको यहाँ से निकाल कर इसके नीचे से और उधर गर्दन में बांध देंगे। और गर्दन में बांधने के लिए एक जो
रस्सी हमने अलग से रखी थी, ये एक हाथ की, इसको यहाँ बांध देते हैं। ये रस्सी भी बड़ी है, आप इसको अपने हिसाब से छोटा कर सकते हैं। डेमो के लिए इसको और ढीला ही रखना चाहिए ताकि पशु की गर्दन पर कोई दबाव न पड़े। ये रस्सी थोड़ी बड़ी है हमारे पास, लेकिन कोई बात नहीं। जो देखने वाली बात है, जो ये सिरा हमने इधर से लिया था, इस सिरे को यहाँ बांध देते हैं इस रस्सी में। बिल्कुल साधारण सा तरीका है। जो इधर की ये थी, यहाँ इसको नीचे से ऊपर राउंड घुमा के, और जो अभी इधर ये रस्सी थी, इस रस्सी को यहाँ से लेके जाकर इस रस्सी को इधर से लेके और ऐसे यहाँ लेकर के आएंगे और इसके नीचे से निकाल लेंगे और एक राउंड लगा देंगे इसी प्रकार जो हमने पहले लगाया था। और ये राउंड लगाने के बाद इसको भी अब हम आगे यहाँ बांध देंगे। तो ये इस प्रकार हमारी पेटी बंध गई। उसके बाद देखते हैं, जहाँ हमें प्रोटेक्शन चाहिए थी, जहाँ से हमें बचाव करना था, वहाँ किस तरह की शेप आपको दिखाई देगी। ये कुछ इस तरह बच्चेदानी जब बाहर आती है, गर्भ से बाहर निकलता, तो ये दोनों रस्सियां यहाँ सपोर्ट करेंगी। और वो जो दो टुकड़े हमने काटे थे उनको भी अब बांधते हैं। इन टुकड़ों को दोनों सिरों से बांध देंगे। पिछली वीडियो में आपने कमेंट किए थे कि ये गोबर कहाँ से करेगी, पोटी कहाँ से करेगी, लेकिन इस तरीके में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है पशु को गोबर करने में, पेशाब करने में। इस पूंछ के नीचे ये हम गांठ लगा देते हैं इसकी, इस प्रकार है, ताकि ये हिले नहीं, यहाँ से सरके नहीं। तो एक सिरा तो ये यहाँ हो गया और ये इस तरह आपको दिखाई देगा। ये गोबर करने की जो जगह है, गुदा से ऊपर ही ये रस्सी रहेगी। और दूसरा सिरा हम यहाँ बांध देंगे इस प्रकार से दोनों रस्सियों को, ताकि ये आगे पीछे नहीं लें। और ये दोनों तरफ इस प्रकार दोनों रस्सियां बांध दी। तो इस प्रकार दोस्तों ये पेटी छीकी कैंची जिसको बोलते हैं, हमारी गाय भैंस को लग गई। इसको 2 से 3 दिन पर आप संभालते भी रहें कि कहीं है ढीली तो नहीं हो गई। तो दोस्तों इस प्रकार ये बड़ा आसान तरीका था पेटी लगाने का। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आएगी, और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, और लाइक तो वीडियो के लिए बनता ही है। और आपको ये तरीका कैसा लगा कमेंट में ज़रूर करके बताएं। अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान।